हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो चलिए, देखिए सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं और सबको खांसी जुकाम तो लगा ही तो देखिए सबको सर्दियाँ जुकाम तो लगा ही रहता है और सर्दियों से स्टार्ट हो गई हैं। तो चलिए, हम एक आसान सी रेसिपी लेके आए हैं आपके लिए। जब भी आपके बच्चों या घर में कोई आपके बड़ा बूढ़ा हो या कोई बुजुर्ग लोग हों, तो देखिए सर्दी जुकाम में उनको एक टाइम शाम के टाइम ये काढ़ा बना के दीजिए। वो स्वस्थ रहेंगे पूरी सर्दियाँ और सर्दी तो उनको छू तक नहीं पाएगी। तो आप देखिए ये क्या है इसमें। ये मैंने तुलसी के पत्ते लिए, ये देखिए मैंने कुछ नीम गलो लिया है, ये मेरे पास लौंग, ये काली मिर्च और ये मैंने इनको बारीक कूट लिया है और ये अदरक है मेरे पास। तो चलिए इसके लिए और इसके लिए हमें क्या चीज़ इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए कुछ नहीं, ये सादा सिंपल काढ़ा है और बहुत ही अच्छा लगता है, पीने में भी अच्छा लगता है और सर्दी जुकाम से भी हमको बचाए रखता है। तो चलिए हम इसको क्या करते हैं, इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए मैंने पानी गर्म बॉयल होने के लिए रख दिया था, अब ये बॉयल हो चुका है। तो जो चीज़ें हमारी मिश्रण के लिए थी, जो हमने ये आपको बताई थी, ये देखिए मैं इसमें सारी चीज़ों को ऐड कर दूँगी। अब देखिए इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के पिएं। आपके घर में किसी को भी सर्दी हो, किसी को भी खांसी हो, तो आप उसे ज़रूर बना के दें। देखिए ये सारी चीज़ें मेरी उबल रही हैं, बॉयल हो रही हैं। तो मुझे इसे 10 मिनट तक पकाना है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। जो चीज़ें मैंने, ये सारी गर्म चीज़ें हैं। आप इसे सर्दियों में ही बच्चों को थोड़ा थोड़ा पिला के दे सकते हो, दो दो घूंट के बराबर। तो आप इसे ज़रूर दीजिए। मैं सर्दियों में अपने बच्चे को ज़्यादातर दवा नहीं दिलवाती, सिर्फ इसी से सर्दी खांसी जुकाम ठीक हो जाता है और ये है भी अच्छा पीने में भी। तो देखिए ये बच्चा, ये सब चीज़ें डाली हमने, इससे कड़वा लगता है थोड़ा, तो बच्चे तो पी नहीं पाते, तो बड़े लोग तो पी लेते हैं। तो देखिए मैं इसमें ये 2 चम्मच के बराबर इसमें गुड़ है, मैं इसको ऐड कर देती हूँ इसमें और इससे इसका टेस्ट अच्छा लगता है। ये थोड़ा मीठा मीठा लगता है पीने में और बहुत ही टेस्टी लगता है पीने में। तो बच्चे इसे आराम से पी लेते हैं जब ये थोड़ा मीठा हो जाता है। देखिए कुछ लोग तो इसे काली चाय भी बोलते हैं, पर हम इसे काढ़ा बोलते हैं। तो आप इसे ज़रूर बनाएं। अब देखिए हमारा बॉयल हो चुका है। अब इस काढ़े को हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए मेरा काढ़ा बन चुका है और देखिए इसकी बहुत अच्छी खुशबू महक आ रही है, बहुत अच्छी चीज़ें हैं इसमें। तो ये सारी चीज़ें गर्म होती हैं, तो हमें अभी ये गर्म है, तो देखिए गरम गरम ही हमें इसे चाय की तरह पीना है। तो मैं किसी तो शाम के टाइम सोते समय इसे पीजिए, उसके बाद आपको कुछ नहीं खाना। तो मैं देखिए मैं कपों में थोड़ा थोड़ा इसे कर लेती हूँ। आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाएं, आपको अगर सर्दी जुकाम है। और ये हमारा जो मिश्रण बचता है, इसे हमें फेंकना नहीं चाहिए। इसी में हम सुबह चाय बनाएंगे और इस सारे घर की, और हम भी इसको यूज कर लेते हैं, बहुत लाभदायक होते हैं। तो देखिए ये हमारा काढ़ा बन के तैयार है पीने के लिए। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको सर्दी जुकाम हो तो आप बिल्कुल 2 दिन में चुटकी बजा के ठीक हो जाओगे। तो आप चलिए, मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे भी चैनल को। तो मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।